ये कैसे कैसे लोग हम पर उंगली उठाने लगे, जो हमसे जीत ना सके वो हमें जाहिल बताने लगे। कि ये कैसे कैसे लोग हम पर उंगली उठाने लगे, जो हमसे जीत ना सके वो हमें जाहिल बताने लगे। और हम तो मैदान में सिर्फ अपना खेल दिखाते हैं, अब जब खिलाड़ी ही खतरों के हैं तो इन दोगलों से क्यों घबराने लगे। और एक अखबार हूँ औकात ही क्या है मेरी, कि एक अखबार हूँ औकात ही क्या है मेरी, मगर शहर में आग लगाने के लिए काफी हूँ।